तो अभी मैं हूँ महाबलेश्वर के केट पॉइंट पे और काफ़ी खूबसूरत है ये जगह। देखिए आप, बहुत बहुत मस्त है, मतलब बहुत अच्छा व्यू पॉइंट है। बट जिस जगह अभी हम लोग खड़े हैं वहाँ 65 मिलियन ईयर्स पहले डिस्ट्रक्शन हो रहा था। सो दिस होल सह्याद्री माउंटेन जहाँ पे बहुत अच्छा व्यू पॉइंट है, उसके बनने के पीछे की कहानी वैसी है। मतलब ये पूरे सह्याद्री माउंटेन्स की जो मिट्टी है यहाँ, ये मिट्टी एक्चुअल में 65 मिलियन ईयर पहले जो वॉल्केनिक इरप्शन हुआ था, जिससे बहुत सारे स्पेसीज जो अर्थ के थे जैसे डायनासोर वगैरह वो सब भी वाइप आउट हो गए थे। उस वोल्केनिक इरप्शन से निकले हुए लावा की मिट्टी है ये, और उसी से ये पहाड़ बने। लावा जब ठंडा पड़ गया तो ये सारा व्यू पॉइंट क्रिएट हुआ। तो सोचो लाइक द डिस्ट्रक्शन वंस इज़ अ लग्जरी टुडे। ऐसी एक कहानी मेरे को मिली थी जब मैं गंगोत्री गया था। वहाँ पे एक धराली करके एक गाँव है, वहाँ पे फ्लड आया था। फ्लड से एक बहुत अच्छा व्यू पॉइंट क्रिएट हुआ है और उसको देखने के लिए लोग जा रहे थे। बट द स्टोरी बिहाइंड दैट वाज दैट वहाँ पे बहुत बड़ा फ्लड आया था धराली में 2025 में।